दोस्तों, दादी जी के पास सब्जी काटने के छुरी नहीं होता है। दादाजी आके बोलती है, तुम क्या कर रही हो? रुको, मैं तुम्हारे लिए छुरी बना के लाता हूँ। और वो चले जाते हैं लकड़ी लेने। लकड़ी लेने के बाद वो मार्क लगाने लगते हैं। दोस्तों, दादाजी बहुत ही मेहनत करने लगते हैं क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता है कि बाजार से छुरी खरीद लाए, इसलिए वो लकड़ी का छुरी बनाने लगते हैं। माँ पापा की कसम देने वाले को तो सभी लाइक करते हैं। आज देखते हैं दादाजी की मेहनत पे कौन कौन लाइक करता है। फाइनली दादाजी बहुत ही खूबसूरत छुरी बना लेते हैं और दादाजी ये छुरी दादी को देने चले जाते हैं, जिससे दादी जी बहुत ही खुश हो जाती हैं और दादाजी से कहती हैं कि तुम फिक्र मत करो, सब लोग लाइक जरूर करेंगे।